पटना से, वो भी प्रिंटर खोज रहे हो, वो भी चीप एंड बेस्ट में। हम लोग चीप एंड बेस्ट में प्रिंटर डील करते हैं और ये हमारे कस्टमर है, इन्होंने आज हमारे यहाँ से प्रिंटर को परचेस किया है। मैं आपको इसका मॉडल बता दूं, ये HP स्मार्ट टैंक 520 ऑल इन वन ये प्रिंटर, इससे आप स्कैनिंग भी कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी कर सकते हैं। तो चलो सबसे पहले सर का नाम जान लेते हैं उनसे। सबसे पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने हमारे यहाँ से प्रिंटर परचेस किया। तो सबसे पहले अपना नाम बता दो आप। जी, मेरा नाम है हरिनाथ कुमार। ओके, आपने आईनेक्स से ये प्रिंटर को परचेस किया, आपको प्राइस कैसा लगा, हमारे सेल्समैन का बिहेवियर आपको कैसा लगा? प्राइस तो अच्छा है और जो सेल्समैन है एक नंबर बात करते हैं, अच्छी तरह से बात करते हैं। इन लोग का सभी लोग का बिहेवियर एक नंबर है। एक नंबर है। अभी हमारे शॉप से प्रिंटर खरीदने से पहले आपने मार्केट में प्राइस कंपैरिजन किया था? हाँ, किए थे, तो यहाँ का प्राइस अच्छा लगा हमको। अच्छा लगा। हाँ, ये हमारे कस्टमर का रिव्यू है, रिव्यू से ही समझ सकते हो कि हम लोग के पास में कैसा कैसा प्रोडक्ट मिलता है, कैसा प्राइस के साथ में मिलता है। तो आप लोग विजिट कर सकते हो। मैं उसके साथ ही साथ बता दूं, हम लोग प्रिंटर के साथ में गेमिंग CPU असेंबल भी करते हैं। हम लोग के पास में मॉनिटर भी देखने को मिल